आज फैशन के नाम पे बिल्ली की पोटी लोग खा रहे हैं। कॉफ़ी बनती है बिल्ली की पोटी की, महंगी कॉफ़ी आती है, आप जानते होंगे। जी जी। सोचिए कि आज का यूथ बिल्ली की पोटी खा रहा, उससे शर्म नहीं है बिल्ली की पोटी खाने में। और जो तुम्हारे ऋषि मुनि कहते आए हैं कि गावो विश्वस्य मातरा, गाय तुम्हारे बाप दादों को पालती आई है, उस गाय का आज दूध पीने में, उस गाय का पंचगव्य पीने में तुम्हें लाज आती है, उस गाय की सेवा करने में तुम्हें लाज आती है। कुत्ते से मुंह चटवाना अच्छा लगता है और गाय की सेवा करने में तुम नाक सिकोड़ते हो। इतनी विडंबना है। मतलब चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ।